ये भाई साहब का मोबाइल आ गया ये। अरे यार ये क्या हुआ, गाड़ी को बंद हो गई। अरे चोर मोबाइल लेके भग रही अरे है। भाई चोर कौन हूँ? चोरी तो है। अरे भाई मैं तो बता रहा था रोड पे हाथ से से मोबाइल छीन के नहीं भग रही चलाना है चाहिए मोबाइल। आपका। हैं? रोड पे से मोबाइल नहीं चलाना चाहिए, कोई लेके भग जाए मोबाइल आपका तो। मेरा दिल बाहर आ गया, मैं कहीं गिर जाता मैं भी। अरे नहीं भाई, इसे रोड पे मत चलाया करो, हाँ कोई लेके भग जाए तो। सही कह रहा हो तुम। ठीक है आप जाओ। हाँ ठीक है। अरे यार गाड़ी को क्या होगा, गाड़ी स्टार्ट नहीं क्या हो हुआ रही। है? कुछ नहीं आप जाओ। जाऊँ?